ब्लूटूथ स्टार्ट। ये है क्राफ्टेक के रेंज। समरसेबल डिवाटरिंग पंप, 3 HP सिंगल फेस, 3 इंच आउटलेट। नेक्स्ट है 2 HP सिंगल फेस, 2 इंच आउटलेट। नेक्स्ट है 1 HP सिंगल फेस, 2 इंच आउटलेट। ये डिवाटरिंग पंप्स है, 1 HP, 2 HP, 3 HP। नेक्स्ट है ऑटोमेटिक प्रेशर पंप, 2 बाथरूम के लिए। उसके बाद नेक्स्ट है प्रेशर वॉशर, KFT03, KFT01। इसमें 2 मॉडल है, साथ में इसके गन और ये बाकी की एसेसरीज। और ये एक स्पेयर पार्ट है प्रेशर पंप का हेड। ये है उसके साथ 8 मीटर पाइप। नेक्स्ट है ये होस पाइप 8 मीटर, 15 मीटर। ये ऑटोमेटिक पंप कंट्रोल प्रेशर पंप, सॉरी, 140 वाट कॉपर वाइंडिंग। नेक्स्ट है ये DC मोटर। और ये है ऑटोमेटिक पंप कंट्रोलर PC10। ये सब क्राफ्टेक के रेंज है।